खांसने को इंग्लिश में कहते हैं कफ। हिचकी को इंग्लिश में कहते हैं हिकअप। डकार को इंग्लिश में कहते हैं बर्प या बेल्च। जंभाई लेने या उबासी लेने को इंग्लिश में कहते हैं यॉन। फूंकने को इंग्लिश में कहते हैं ब्लो। चुटकी बजाने को इंग्लिश में कहते हैं स्नैप योर फिंगर्स। खर्राटे लेने को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा हिट द लाइक बटन एंड फॉलो दीपशिका स्पीक्स फॉर मोर सच कंटेंट।